let me go one by one. तो बहुत बदमाश हो गया हो। टीवी क्या आ गया एकदम। अभी मैं अपना फेवरेट सीरियल सब उसमें देखूंगी। एक महीना फ्री है, मैं देखूंगी पूरा जम के। Kids are not watching. Amrish Roy is watching. Breaking Bad. Black Mirror. ऑरेंज जैसा न्यू ब्लैक देखी थी, बोले कुछ और देखो और क्या क्या है। मुझे ना देखा ही नहीं है। क्या है ये? ऑरेंज इज द न्यू ब्लैक? शो, टीवी शो है। तुमने कौन सा देखा है जो अच्छा है बताओ? ये वाला मैंने सुना है, रसल पीटर्स। वो तो स्टैंड अप कॉमेडी है। हाँ। नहीं ये सब अभी नए हैं, मैंने इसको देखने को पहले देखी थी। मैंने गॉसिप गर्ल देखा है, वो मतलब वही कॉलेज वाले हैं गॉसिप वाला वो वैसा। बाकी ये तो मैंने कुछ देखा नहीं है, तो मैंने ट्रैवलर मैंने थोड़ा नया मैंने वहाँ तो मैं उसको ऐसा कुछ देखा ही नहीं। और कुछ कुछ मैं देखती हूँ, प्रिटी लिटिल लायर्स, गिलमोर गर्ल्स पहले से मैंने कभी देखा नहीं। मैं जो देखती हूँ वो सब ऑलमोस्ट Trending now is already, isn't it? Just for the sake of trying once. सबका नाम तुमको पता ही नहीं रहेगा ना? सुने हैं क्या? फिल्म क्या है? मूवी है? हम टेलीविजन से देख सकते हैं। सीरियस? जो जो इसमें तो देख सकते हैं ना, 1 month फ्री है ना। एक तो 3 फ्री में देता है उसमें। कैसे यार? फिर वही आ गया ना पूरा कल्चर। इसको अपग्रेड कर सकते हैं एक्ट को 120 GB में या कुछ। अरे एक और है ना इसको 75 कर दिया मैंने। तो बाकी सब के उसको यूज करेंगे, हो गया ना। उतना फास्ट नहीं है ना, बहुत दूर है वहाँ से। नहीं टीवी के लिए उसी को यूज करेंगे, देखेंगे ना एक महीना तो जिसको देखेंगे। कौन सा बताओ, कौन सा देखना है? लॉकअप अच्छा है, वो देखना है। क्या कर्मा किलिंग? For 2 years, dozens of New Delhi citizens have gone missing. When police finally cracked the case, 2 men were crowded, convicted, but details don't add up. इसके कार्टून ही देखते हैं उसको। अनक। क्या? The boy? एटलीस्ट वो देख सकते हैं, क्या है वो? गेम ऑफ थ्रोन। नहीं और कैटेगरीज में जाके वो देखो ना क्या है, ये तो ऐसे ही कुछ दिखा रहा है। टीवी शोज, नेटफ्लिक्स ओरिजिनल्स, एक्शन, चिल्ड्रन, कॉमेडी, ड्रामा देखो। मूवी बनाओ। क्या देखो? उसमें नहीं देखा तो वो लगा लो ना। फ्लैश देखते हैं। अच्छा फ्लैश अच्छा है, लेकिन थोड़ा मेरे को थोड़ा फास्ट में ठीक लगा। गुडविल हंटिंग अच्छा है, नोटबुक अच्छा है, देखा ये वर्जन कास्ट शॉशैंक रिडेम्पशन, फ्रोजन ग्राउंड, ग्रेविटी, इंटरोगेशन। तुम अपना फेवरेट प्रेम एम्पायर वाला। हाँ मगर वही देखते रहेंगे बैक टू बैक, ठीक है चलेगा। अमेरिका क्या?
Duchess Mandy is falling in movies for America, but when his letters to the home stop coming because of sex is on ये कहाँ सॉन्ग है? टीवी में. ओह, बंद किया? अमेरिकन ब्यूटी देखा है? समझ नहीं आ रहा क्या देखना है. मैं देखता हूँ ना. कोलैटरल डैमेज, कोलैटरल देख सकते हैं. हाँ. बंगाली मूवी फैमिली. हम्म. ग्रेट गैट्सबी भी है. एक ही 4 मिनट. ब्राउज करना है, इतना नहीं जाता है क्या?